जय जगन्नाथ मैंने आउ गोटे नुआ भिडियो आप बहुत बहुत स्वागत। आज भिडियो आरंभ है बिलू सकालू पलि आसती बिलू को गाधा बधा किसी है बिलू पलि आसी कहीं आज पड़ो तली। तो चलन जा बिल भितर को देखा बिल फिल साई सुजा करवा धान आसी तली फली पकईवा तली फली पकईकी घर को जावा गाधा पधा करवा खियापिया करवा देखा आज रोषेबास कौन कौन हो। तो चलन जा दिन भिडियो को यू आरंभ करवा। साइज होगला बिलूर एबे आसली टाइम है बर्तमान 3टा गाधी पाधी रेडी हो चलते खावा देखा खाइबार कौन कौन बाकी समस्ते खाई सारी 3टा बाजीगला तुम बिलूर एबे आसली गाधा पदा सरला निजे निजे खाइबा चलो देखा कौन आज रोषेबास होता कौन कौन खाइबा तो आसीगला मोर खाइबा। आज खाइबार अच्छी कौन ना भात अच्छी यहाँ अच्छी कौन बड़ी बेसर बाकी यहाँ अच्छी डालमा बाकी यहाँ अच्छी आंब खटा। तो चलो खाईदबा डेरी भी बहुत होगा। केते लंका पड़ी
आज जो बिल जो कम है जो तली पड़ा जो हल फल हो तली फल पड़ा बिल को दीथर खंडे जावासगला बिल को जो दीथर खंडे जावा सी जो माने बाट हिरोटा पूरा कादुओ पूरा पच पच माने पूरा गोड़ खाली पड़ुए खसुए तो आज गोड़ दुटा पूरा पाद दुटा पूरा दरज हो जाए बहुत दरज हो खाई पी रेस्ट नहीं जाइए बर्तमान टाइम है 4:30 भोक भी हल्का लगे माने 3टा बेलू जो आसी खाइली कहीं ठीक से एक्चुअली खाई भी है कौन टे खापी करवा बाकी टे मार्केट को जीवार था सेविंग फेविंग हाँपाइका देखुच आज जब गली गली ना कालिक जावा हाटू टे पनीपरिया आनार था आज क्या लगुनि देहटा कहीं भल लगुनि पादर मेन कथा गोड़ एक्चुअली उठुनी पादर पूरा दरज हो जाए तो आज गले जी ना कालिक जी तो चलते कौन टे खाଇବା खाई देखा तापर रात रोषेबास कौन केमती हम तो देखो ये मोर आस जाइए मैगी ता सहित सकाଳେ छणा होता दुटा पूरी चलते खाଇବା कष्ट सिम कर दो देखो हाँ सिम कड़ा रहो आज रातिर रोषेबास शेष बापा खाई सारे जेज खाई सारे पुओ खाई सारे समस्त खाए बाकी रही आम 2 जण तो सांग चलते आम ए खाଇବା खाई वीडियो को एंड करवा तो सांग आज वीडियो ये जब आप वीडियो भल लगुव तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करा जमा भूलें तो पुणी देखा आसंता काली चलते मोर खाଇବା फिनिश करुच्ची तो वीडियो को ये एंड कर बाय बाय गुड नाइट।